बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्यारे भाइयों, उम्मीद करना सब बहन भाई खैरियत नाल होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत नाल हाँ। प्यारे दोस्तों, मैं जवेद, तुसीं वेख रहे जी मेरा यूट्यूब चैनल JS पंजाबी व्लॉग। मैं इस वक्त फ्लाई ओवर प्रोजेक्ट पैकेज 2 बाबू साहब इंटरचेंज से बैठा तो यह वीडियो रिकॉर्ड कर रहा। यह तुसीं वेख सकते जी बाबू साहब टोल प्लाजा है तो इत्थे काम हो रहा है। मेरे दोस्तों, यह बाबू साहब इंटरचेंज में चौक में बैठा और वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। चौक के काम हो रहा है, तुम वेख सकते जी। सड़क तो काफ़ी वसी कर दिता गया है और टोल प्लाजा पुराना तोड़ के यह बिल्कुल नवा बना दिता गया। प्यारे दोस्तों, तो दोस्तों फिर मिला किसी और वीडियो में। मशीनां आईयां खड़ियां ने कारपेट करने वास्ते तो जो फ्लाईओवर कारपेट होगा दूसरी वीडियो फिर तुहानूं दिखावांगे। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। फिर मिलांगे किसी और वीडियो में, मुकम्मल वीडियो बना के तुहानूं दिखावांगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।